सम अमेजिंग फैक्ट। नंबर फर्स्ट, यदि आप बहुत जोर से छींकते हैं तो आपकी पसली टूट सकती है। यदि आप छींक को दबाने की कोशिश करते हैं तो आपके सिर या गर्दन की ब्लड वेसल भी फट सकती है और आप मर सकते हैं। यदि आप छींक को दबाने की कोशिश करते हैं तो इससे आपके कान के पर्दे फट सकते हैं, सिर या गर्दन की ब्लड सेल फट सकती है, गले में जलन हो सकती है और ब्रेन या आंखों में ब्लड सेल फट सकती है।